हे गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल हेल्थ एंड मेडिसिन टॉक पर। मैं हंसिका और आज के इस वीडियो में मैं बात करूंगी रैक्सकॉफ डीएक्स सिरप के बारे में। हम जानेंगे कि रैक्सकॉफ डीएक्स सिरप के फ़ायदे क्या क्या हैं, इसे किन किन प्रॉब्लम्स के लिए इस्तेमाल किया जाता है और कैसे इस्तेमाल किया जाता है, इसकी प्राइस, पैकिंग, इंग्रेडिएंट्स, डोज और साइड इफ़ेक्ट्स, इन सभी के बारे में भी हम बात करेंगे। पर उससे पहले जल्दी से प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ जाए तो इसे लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं इसके पैकिंग और प्राइस के बारे में। तो ये कुछ इस तरह से 100 ml की पैकिंग में आता है और 100 ml के लिए इसका मार्केट प्राइस इस समय 128 रुपये 20 पैसे है और सिप्ला लिमिटेड द्वारा इसको बनाया गया है और यह आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर इजीली अवेलेबल हो जाएगा। बात करें इसमें मौजूद इंग्रेडिएंट्स के बारे में तो इसमें डेक्समेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड 10 mg की मात्रा में और क्लोरफेनिरएमाइन मैलिएट 2 mg की मात्रा में पाया जाता है। दोस्तों, बात करें कि इसके यूजेस क्या हैं तो रैक्सकॉफ डीएक्स एक ड्राई कफ सिरप के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। इसमें मौजूद डेक्समेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड कफ सप्रेसेंट का काम करता है। ये ड्राई कफ के लिए इस्तेमाल की जाती है। साइनसाइटिस के कारण श्वास नली में होने वाले इन्फेक्शन को कम करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसमें मौजूद क्लोरफेनिरएमाइन मैलिएट कोल्ड और फ्लू के लक्षणों से राहत दिलाने में मदद करता है। आँखों से पानी आना, नाक बहना, छींक आना या नाक या गले में खुजली जैसे लक्षणों से भी ये राहत दिलाता है। ये एक एंटी एलर्जिक का काम करता है। रैक्सकॉफ डीएक्स के इस्तेमाल करने से कंजेशन को कम करने और गले को लुब्रिकेट करने में मदद मिलती है। दोस्तों, बात करें इसकी खुराक की तो नॉर्मली एडल्ट में इसकी 10 ml की क्वांटिटी को दिन में 2 या 3 बार लिया जा सकता है। सही खुराक के लिए या बच्चों में इस्तेमाल करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से परामर्श ज़रूर ले लें। दोस्तों, बात करें इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में तो नॉर्मली इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं देखे गए हैं, पर कभी कभी कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स जैसे कि नौजिया, पेट खराब होना, चक्कर आना या नींद आना जैसी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। हाँ, यदि इसके किसी इंग्रेडिएंट से आपको एलर्जी है तो या इसकी ओवरडोज ले ली जाए तो इसके सीवियर साइड इफ़ेक्ट्स दिखाई दे सकते हैं। इसीलिए इसके इस्तेमाल से पहले एक बार अपने डॉक्टर से परामर्श ज़रूर ले लें। तो दोस्तों, ये तो थी छोटी सी जानकारी रैक्सकॉफ डीएक्स सिरप के बारे में जो कि खांसी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। आई होप आप लोगों को पसंद आई होगी।